अरे जल्दी आ, पापा को ये बाइक चलानी है। रुक रुक, आई आई, तू साइड हो, मैं चलाऊंगी। तेरे को चलानी आती भी है? हाँ हाँ चल तू आ। ठीक है, मुझे पकड़ के बैठी हो, गिर मत जाइयो। तेरे को चलानी आती है ना? हाँ आती है, देख ले। हाँ चल स्टार्ट कर, चल चल चल। अरे देख कैसे चला रही है। सब साइड हो जाओ। चला चला। पकड़ के बैठ मुझे। पकड़ लिया। चला जा। कैसे चला रही है? पीछे क्या देख रहा है, बार बार आगे देखना। तू पीछे आ जा, मैं चलाता हूँ यार, तेरे से नहीं चलेगी। बैठ जा पीछे, बैठ जा, तेरे को दिखाता हूँ मैं कैसे चलाते हैं। चल हट, तू ही चला ले, मैं पीछे आ जाती हूँ। तू पहले देख ले अब सही से कैसे चलाते हैं। तेरे पास लाइसेंस तो है ना? अब तू देख, पकड़ ले मेरे को, पकड़ ले ठीक पकड़ है, ले। चल। 3 2 1